व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एंड आज की इस वीडियो के अंदर मैंने बोला था कि लास्ट वीडियो के ऊपर हमारे अगर मतलब बैरिस प्रिजनर्स के पहले अगर हमारे 2 लाइक कंप्लीट हो जाते, एम था 2 लाइक का, तो हम लोग खेलेंगे हार्ड वाला मोड। सो चलो अभी हम लोग आ चुके हैं हार्ड वाले मोड पे। चलो भाई पारने की कोशिश करते तो है। चलो साइको श्याम इधर टॉप प्लेयर है, देख सकते हो। देखो उधर इसका वो मतलब क्या बोलते हैं उसको, इसका पुतला खड़ा कर दिया उधर। एंड भाई मैं बता रहा हूँ ये इजी वाले से बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है। ये देखो भाई सामने आती भाई सीन तो है भाई। चलो मैं अभी पार करने की ट्राई करता हूँ। एंड भाई मैंने लास्ट टाइम जैसे बताया था वैसा कुछ नहीं है भाई, क्योंकि इधर डेथ काउंटर अगर मैं डाल दिया तो कितने सारे ही डेथ हो जाएंगे भाई। ये देखो अभी तो इधर पहला डेथ हो गया। तो भाई शायद ही नेक्स्ट वीडियो में अगर हम लोग रखेंगे डेथ काउंटर तब करेंगे, क्योंकि ये किसी को मतलब मेरे को पार हो रहा है। प्यार बोल रहा है भाई गलती से, सॉरी गाइस, एडिटर कैट कर देना। ओके भाई। सो अभी अपन लोगों ने इधर पार कर लिया भाई। हम लोगों ने तो कुछ भी खेला नहीं है भाई, पहली बार बता रहा हूँ। मतलब कल थोड़ा सा खेला था पर मेरा कॉल आया, मतलब कल कॉल आ गया तो मेरे को मोबाइल वापस करना पड़ा। मतलब मेरा ही मोबाइल है बट कॉल पे बात करते हुए, तो कल की वीडियो तो नहीं रिकॉर्ड हो पाई। मैं तो बोल रहा था कल ही डाल दूंगा, बट आज ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। सो भाई धीरे धीरे करके चलो, धीरे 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 एंड जंप। ओके भाई हम लोग इधर पहुंच चुके। ये वाला तो पता था भाई ऐसे ही होगा कुछ तो। चलो ओ भाई साहब, अरे यार इधर इधर गाइस ये बहुत पेशेंस से खेलना पड़ेगा। ये बहुत पेशेंस से खेलना पड़ेगा। मैं शांत हो जाता हूँ अभी। ओके गाइस हम लोग जीत चुके हैं, बट इधर डायनामाइट्स है। बट अभी देखना पड़ेगा क्या हो रहा है इधर कि चलो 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 इसको तोड़ दो भाई, तोड़ इधर से दरवाज़ा तोड़ दो। ओके भाई चलो अपन नीचे आ गए। एंड भाई ये ढोले का भाई साहब कुछ ज़्यादा ही हार्ड नहीं हो गया गाइस। और एक लेज़र भी घूम रही है। एंड ये मोटा बहुत तेज भाग रहा है। मोटे तेरी ऐसी की तैसी मोटा कहेगा। ओके गाइस तो थोड़ा बीच में प्रॉब्लम हो गया था तो मैं वीडियो अभी वापस से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके यार ये मोटा बड़ा हरामी है भाई। मैं और वीडियो कब से ट्राई कर रहा हूँ निकल जाओ पर नहीं निकल पा रहा। मोटे जाने देना, तेरी क्या जा रही है भाई। चलो आ गए भाई, बट ये लेज़र वाला बड़ा हार्ड है मेरे लिए। मेरे कैसा भी कीबोर्ड पे थोड़ा बहुत हार्ड सेट है ना। हट बे यार, ये लेज़र वाला हटाओ यार। गलत है भाई, ये गलत है भाई, ये गलत है। ये मेरी गलती नहीं है भाई। ये देखो मैं इतना पार तो कर रहा हूँ, उधर जाके कैसा हो रहा है। पर वो ये गलत है भाई, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है भाई। मेरे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। कब से यही पार नहीं हो रहा, सारा हो गया। हट बे यार, ये मुझसे कॉल नहीं हो जाएगा। फैमिली फ्रेंडली भाई हार्ड वाला गाइस एक बार खेल के देखो यार, तुम कैसे पसीने छूटेंगे तुम्हारे, बता रहा हूँ मैं। हट बे भाई, रीलिंग बीच में रखा दिए। साला मोटा तो उसके ऊपर भी चढ़ जाता है। पर मोटे जाने देना मेरे को, तेरी से क्या मतलब है मोटे भाई। क्या कर सकते हैं मोटा भाई, तेरी माँ का साकी माँ का क्या बताओ भाई। गाइस मैं ऑफ वीडियो ट्राई करता हूँ इसको। ओके गाइस फाइनली कितनी देर से मैं इतना ट्राई कर रहा था, इतना तो आ गए गाइस। एंड अभी आगे चलना है मेरे को। हट बे भाई साहब, चलो भाई आता हूँ मिलके पूरा उधर करते लोग। 600 ट्राइज के बाद भाई, लिटरली 600 ट्राई के बाद अपन लोग पहुँच चुके इधर। हट बे आती मर गई। चलो भाई अच्छा हुआ रिस्पॉन पॉइंट तो सेट था। चलो भाई भाई ये इंस्टेंट मार रही है इसको ऐसे ऐसे। अरे ये ऐसा वाला नहीं होता क्या, थोड़ा जूमिंग हो जाएगा। चलो हट बे, ये भाई इसके अंदर कुछ नहीं है पर इतना भाई बहुत कुछ है भाई, इसको भी करना पड़ेगा। चलो ये तो ऑन वीडियो कर रहा हूँ भाई। मेरे को नहीं पता मैं कितने डेथ हो जाऊँगा इधर, बट एक बार तो पार कर ही लूँ भाई साहब। कितना यार
वो मोटे के इधर अभी इतना भाई किया इन लोगों ने पेशेंस टेस्ट, बिल्कुल पेशेंट नहीं हो रहा मेरे को। चलो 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 फाइनली फावड़े के पास आ चुके अपन लोग। फावड़े को हाथ में रख के चलो हटते यार। चलो भाई कोई नाम नहीं, फावड़ा तो मिल चुका है। अभी कितना बार भी मर जाए भाई, फावड़ा नहीं जाना चाहिए। देखो इस वाले के अंदर रहता है, आपको खोदने के लिए इसके अंदर से बस करना पड़ता है। एंड सॉरी भाई बैड वर्ड भाई, क्योंकि निकल जाते हैं यार, पेशेंस पता है भाई आदमी की निकल जाते हैं। ओके भाई हेल, व्हाट द हेल, व्हाट द हेल गाइस, व्हाट द हेल मैन। यस भाई अच्छा इधर रिस्पॉन पॉइंट सेट करने का दिया है भाई, वरना तो मेरे को इतना पीछे से करते आना पड़ता भाई। एंड पीछे से करते आ भी जाता ना भाई, वो लेज़र वाला बड़ा दिमाग खाती है भाई। इसको तो कर लूँ पार, इसको तो कर लूँ पार भाई। ये ना भाई बड़ा टेंशन वाला काम है भाई, ये वाला बड़ा टेंशन। हट भाई कितनी बार मरे जा रहा हूँ यार, वीडियो बड़ी लंबी होने वाली मैं बता रहा हूँ जब तक मैं इसको एंडिंग नहीं करता हूँ शायद ही। बट हट बे यार, वो उतना नहीं हो रहा यार, ना हो जा रहा है पर इतना नहीं हो रहा। साला तुम पागल है क्या भाई। ये देखो इससे कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, बट ये तो उधर दिया है तो लास्ट वाले लेवल के लिए अपने पे अभी तक है तो क्या कर लेगा, रहने दो भाई। चलो भाई फाइनली इतना हो गया। इधर क्या करना, ओ भाई साहब एग्जैक्ट टाइम पे कूदो, आगे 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 भाई। मोगली वाला इंट्रोड्यूस करवाया इन लोगों ने, आगे आ जाओ भाई। फुल जंगली बन के आ रहा हूँ मैं, आ जाओ। हाँ सही ओके। हाँ यार हट रे गाइस, ये हार्ड वाला ना बहुत बहुत हार्ड है भाई। तुम अगर कर पाओगे ना भाई तो मेरे को भाई टैग करना भाई। इंस्टा आईडी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, टैग मत करो। मैं क्या बता रहा हूँ, मैं अपने डिस्कॉर्ड चैनल का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उधर मेरे को जनरल चैट के अंदर बता देना @ टैग कर देना पड़ता है। लिटरली इम्पॉसिबल है हार्ड वाला, मतलब इतना भी इम्पॉसिबल नहीं है। यार भाई वापस से करना पड़ेगा, ठीक है। मेरे को लगा ऊपर कर देंगे सेट, बट नहीं भाई ये हार्ड तो है भाई, हार्ड तो है। मैं बताओ भाई करेगा इसके अंदर भी चैलेंज बिना मरने वाला भाई। एट द मूवमेंट बचा भाई, एट द मूवमेंट बचा, एट द मूवमेंट आया मैं इधर। ओके चलो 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 इधर से भाई क्या आ गया, क्या हो रहा है इधर, जमीन नीचे आ रही है। एट द टाइम बचा भाई, एट द टाइम। और भाई इधर रिस्पॉन्स पॉइंट सेट करना है, वापिस से इतना करके जाना है भाई। मेरे को बोर होने लग गया यार अभी। ओ भाई क्या बचा मैं इस पॉइंट भाई, अभी मेरे को नहीं मानना है तो भाई भी वो फिर से पीछे भेज दे रहा है, आगे शायद रिस्पॉन्स पॉइंट है। चलो क्यों ना, बच गए भाई, बच गए बच गए बच गए भाई। बॉल्स इधर थोड़ा बहुत बड़ा वाला है, इधर अपन लोग ही आराम से जाएंगे, मेरे को टेंशन नहीं। बट शायद ऊपर भी वो फील्डिंग सेट करने वाला है, वो आयरन आर्मर में भाई का बच्चा। भागो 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 क्यों भाई, शायद ऊपर मेरा कोई तो फील्डिंग सेट कर रहा होगा। यप ये भाई तू साले तू स्लो भाग, ये देखो ये भाग नहीं रहा। क्या होगा अगर ये खुद की ट्रैप में फंस गया तो। और अरे साला ये तो निकला भाई, ये तो अच्छा कैसे भाग रहा है ऐसे ऐसे करके बे। अभी कुछ नहीं, मेरे को बस पार करना सीधा सीधा इधर से। चलो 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 भाई, भाई ये मेरी गलती नहीं है, वो सही टाइम पे नहीं है। साढ़े जाड़े तेरे सामने से जाऊंगा ज़्यादा कर लेगा भाई। गाइस वो बॉल भी तो नहीं आ रही ना यार, भाई मैं गोल ही नहीं दे सकता, फैमिली देखती है, फैमिली फ्रेंड यार। अरे जल्दी आना भाई, तू साला तुम पागल है क्या,
तेरे हाथ से कभी नहीं पकड़ूंगा भाई, मर जाऊंगा सही पर इसके हाथ कभी नहीं पकड़ूंगा भाई। जल्दी चलो, मेरी ट्रेन निकल जाएगी भाई, ट्रेन बता रहा हूँ ये निकल जाएगा भाई। पर ये जाने देना मेरे को भाई। ये कितनी लेट आ रहा है ये भाई। मेरा गुस्सा भी हाइपर हो रहा है भाई। अब मैं हाइपर हो रहा हूँ भाई, दिमाग की भाई पूरी दरिया कर रहा है। हट बे साले मोटे, तेरे को गाइस आजा जल्दी। बट इन लोगों को नीचे हेल्प भी तो नहीं बनाना चाहिए था भाई। ये सबसे हार्डेस्ट है भाई पूरे राउंड के, सेकंड हार्डेस्ट है ये बता रहा। लेजर वाला सबसे हार्डेस्ट है भाई। चलो ना यार, मेरे को भाई गुस्सा हो रहा है। हट बे भाई, इसको भी पार करके मिलता है आपसे 2 मिनट में। पहुंच चुका हूँ भाई। चलो चलो भाई, चलो भाई। इसके अंदर माँ कसम बता रहा हूँ, जो दिमाग खराब हुआ ना, बट ये थोड़ा जल्दी हो गया था बट उस कंपैरिजन में जो लेजर वाला था भाई। कितना ऊपर है, बस हो गया ना भाई। मेरे को इतनी जल्दी क्यों होती है ऊपर? इधर इधर जाना है, किधर जाना, किधर है पर? उधर जाना है, इधर जाना। चलो भाई, क्या करना, क्या इधर क्लाइम करके ऊपर जाना है। ओके व्हाट द हेक भाई। तो मैं उतरू कैसे? ओके भाई फाइनली। ये शायद सबसे हार्डेस्ट है भाई। एनर्जी ड्रिंक नहीं मिली। अच्छा जंप बूस्ट है क्या? ओ भाई कर जाने का बोल रहा है पर मैं जाके नहीं पा रहा। आगे आ गया मेरे को लगा स्पीड बूस्ट वाला, मेरे को लगा। चलो सब्जी सब्जी तुम्हारी ऐसी तैसी, चलो स्पीड बूस्ट लेके आता हूँ एंड लेट्स गो। अरे यार गाइस, ये बहुत कम बूस्ट दिया है, मेरे को पता है भाई। ऐसे ही होगा शायद। मुझे रिस्पॉन पॉइंट सेट वाला देना चाहिए बता रहा। अरे जाने दे भाई मेरे। चलो भाई ट्रिक शॉट करके आ जाना। चलो गाइस फाइनली आ चुके हैं अपन लोग इधर। चलो चलो चलो, क्या है? अरे जब मर गया। ओ गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं एंड गए। तेरी माँ का बोला चेहरा, क्या बोलूँ भाई, मेरे मुंह में गाली आ रही है। जाने तो सांसी, आगे आगे जाने तो सांसी भाई। ये वाली ट्रिक मस्त पड़ी मेरे को। जाने तो सांसी, इधर मत करो, इधर मत करो भाई, पीछे चले जाएंगे। के जाने तो सांसी। चलो बस इसे पार कर लेता हूँ भाई। सिंपल काम भाई, कितना देर लगा दिया गाइस मैंने। बोल करता तो भी मैं हूँ। ओके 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 ओके। चलो भाई, वीडियो बहुत लंबी हो गई है भाई। अब भाई डेक्का मार दी तेरी बहन। चलो फाइंड लेडर, वापस पीछे जाना है। लैंड माइन अच्छा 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 अच्छा, हाँ समझ। मैं चेक करने आ रहा था। मैं तो भाई पीरो तो नहीं हूँ बट ओके हो भाई जो भी हूँ। लैंड माइन से गाइस इधर लैंड माइन से बच्चे। चलो चलो खुल जाओ भाई, मेरे को अभी भूख लग रही है।
फटाफट पार करके निकलते हैं गाइस अपन अभी। मेरे को अभी बोर हो रहा है। हट भाई, लेजर के चपेट में आ जाता हूँ ना गाइस, क्या कर सकते हैं, देख लो भाई अभी। अरे तेरी बहन, साढ़े जाने देना, तेरा क्या जा रहा है मेरे से, नहीं बता तू मेरे से करता भाई। भाई थोड़ा सा तो हो गया था, थोड़ा सा तो हो गया था। मेरे को अभी गाइस गुस्सा आ रहा है। ध्यान दे मेरे दोस्त, तू मेरा दोस्त है। लेजर लेजर मेरे को जान दे, लेजर लेजर ओ लेजर तामियन घर आ भाई। चलो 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 गाइस। भाई इधर मेरे को 2 ट्राई लग गए भाई। भाई बहुत दिमाग सेट किया है भाई, बहुत दिमाग सेट किया है भाई आज की वीडियो में ना भाई, बहुत दिमाग सेट किया है। तो गाइस मैं ना नेक्स्ट वीडियो के लिए 2 दिन का ब्रेक लूँगा। नहीं ऐसे मजाक कर रहा हूँ। ओके ठीक है, इस वीडियो का लाइक एम होगा, चलो भाई 2 लाइक्स और बढ़ा दे। लास्ट वीडियो का एम था 2 लाइक्स, तो और 2 लाइक्स ऐड करना, 4 लाइक्स इस वीडियो के एम है। तो अपन लोग नेक्स्ट वीडियो लॉन्च करेंगे भाई, वीडियो लॉन्च करते तुम्हारा भाई। ओके ओके ले, तुम्हारा डायरेक्ट पहुँच गया, ये ले। ओ भाई दूसरे साइड से आ गया। अरे भाई जान दे, अभी रिस्पॉन लेने की जरूरत है मेरे को ऐसा। भाई ये टूटा भी है क्या, मेरे को पता नहीं था। चलो भाई ओके भाई, पेशेंस रख के काम करने लगा भाई। चलो ओके ओके ओके, हट बे, मेरे को लगा मैं अभी नीचे गिरी, मेरे को लगा गिर गया। ठीक है चलो, तो एक्सेप्ट करने वाला था बट चलो क्या ही कर सकते हैं। आ गए, क्लोज द ऑल वॉल्स। अरे भाई ये वाला तो करना है ना, चलो फटाफट। ओ भाई हार्ड वाले के अंदर नीचे लेजर्स होंगे और पाइप पतला कर दिया। व्हाट द हेक भाई, ये पाइप पे से जंप भी मार पाऊंगा मैं। ना है तो काम का देखो। ओके भाई नीचे है क्या, हेलो इधर लेजर लगा दिया। व्हाट द हेक, इधर से पार करके जाऊंगा। अच्छा जब इधर आना ही था तो मैं उधर गया क्या, सोचने वाली बात नहीं है इधर मारने भाई। हो गया था होगा बट वो फैन है ना उधर के आगे, इसमें फैन है ना। एंड अभी दूसरा उधर है बीच में, देखो ना भाई बीच में ना, बता देता भाई, छोड़ो भाई। आगे फाइनल 2 1 गो। हट वे भाई, ये इतना बड़ा नहीं रखना चाहिए था यार। माइनक्राफ्ट के प्लेयर्स भी भाई गुस्सा करने लग जाते फिर। सारी बाण का जाने दे भाई। अच्छा भाई मेरे पे आइडिया नहीं है, मेरे को पता नहीं था ऐसे जा सकते भाई। टेक्नोलॉजी शायद वैसे ही जाना था बट मैं काम को और हार्ड कर दिया था। चलो कोई ना, सारे बॉल बंद हो गए। चलो अभी चलते हैं टशन में पूरे भाई एकदम। उसके बाद लास्ट वाला आने का भाई। ये वीडियो बड़ी लंबी होगी गाइस, तो बोला था बट ठीक है चलो। टॉप पे तुम्हारे भाई को आना है बट क्या कर सकते, कर भी तो नहीं सकते ना गाइस, बताओ। चलो फैन वाला तो वो इजी वाले जैसा ही है, बीच में लेजर लगा देंगे, हो गया हार्ड। टेक्नोलॉजी है भाई, इजी वाले का मैप है, लेजर बीच में घुसड़ रखे। हाँ बस वो सेकंड वाला जो है ना उसके अंदर शायद थोड़ा बहुत है चेंजेस, क्योंकि वो ना ऐसा मतलब खुलता है बंद होता है, खुलता है बंद होता है, ऐसा वाला है वो वाली। देखो बोला था ना इजी का मैप है, बस लेजर घुसड़ दिए। जाने देना तेरी बहन कौन मन साड़ा फैन, पहली बारी में नहीं जाने देगा। तुम कितनी बार मरोगे बताओ भाई, तुम्हें इतनी बार मारूं? ओके मारो तेरी बहन कौन मन। अरे जाने देना यार।
भाई फाइनली आ गए भाई, एट द टाइम आ गए। अब इन मोटू जी को मारना है। इसने चश्मा नहीं पहना ना, इस स्वैग में मारता है बंदा भाई, बता रहा हूँ मैं। चलो एक गन उठाओ, कूड़ वाली गन बोल देते हैं। भागो भागो, पहले भागो भाई, ये कुत्ता बना के मारेगा, बता रहा हूँ। हार्ड में अपन लोग पूरा स्कैम मार दिया भाई ने। इधर एग्जिट वाला खुल गया, भगाओ भाई। 2000 कितने भाई, 2220 2220 कॉइन से नहीं भाई, बैठ जाता है बंदा। बंदे को लगता है कुछ तो है तो बैठेगा भाई, सिंपल। भाई नेक्स्ट कौन सी गेम खेले बताओ, कमेंट में बताओ। इधर तो लेजर्स होते हैं, मेरे को बताएगा, बट ये थोड़े स्टेबल है, स्टेबल वाले लेजर से ऐसा काम करने वाले थे। अब इनको डिमोट कर दिया। अब ठीक, मैप उसका है बट ओके, ये वाले बीच बीच में जो घूम रहे हैं ना वो वाले, मतलब बीच से मौत को छुके कैसे वापस। हट बे, ना ऊपर आके मरता है क्या कोई भाई? हाँ मैं मरता हूँ, देखो भाई जैसे बोला वैसे मर गया। जान दे भाई, पाजी जान दे। हट बे, हट बे भाई, इसको पार करके मिलता हूँ भाई। भाई बहुत वीडियो लंबी होगी, इसको पार करके मिलता हूँ। ओके भाई फाइनली मैंने पार कर दिया, बट वीडियो बंद करने के बाद एक टाइम हो गया भाई, क्योंकि शांत रहता ना बहुत, वीडियो के अंदर बड़बड़ करता हूँ बहुत, खुद बोलता हूँ। ओके भाई इसके बाद लास्ट है। ओके वीडियो का एंड पार्ट आ गया है गाइस, फटाफट कर लेते इसको पार। अभी गाइस मेरे को मैं बता रहा हूँ, अभी ना प्लैंक्स उठा के रखना पड़ेंगे। गिर गया भाई, हाथ में लेके चलो भाई, मैं तो बोल रहा हूँ चलो। कुछ नहीं भाई, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है क्या बताओ प्लैंक से हाथ में लेने के लिए? नहीं भाई बता रहा हूँ ना मैं भाई, मैं वही इजी मोड का एंड मीट मसाला बस थोड़ा बहुत अलग अलग। अच्छा अच्छा उधर प्लैंक रखना है, ओके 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 भाई समझ लिया। इधर तो हो जाएगा जंप पाजी, इधर रखना पड़ेगा अपने को प्लैंक। चलो आगे से चल रहे रखना पड़ता किसी को। हक दिया, हक दिया भाई, मैं तो खुद को बोल रहा हूँ हक दिया। अबे भाई गेम ग्लिच हो गया भाई, भाई गेम ग्लिच हो गया भाई, मर गया ना पड़ेगा। ओके अबे नहीं, ग्लिच नहीं हो रही, इसको रिस्पॉन मारना पड़ेगा। इधर रिस्पॉन होगा ना, हाँ चलो भाई, थोड़ा लैग मार देता है फोन। गाइस मैं प्लैंक ना पीछे लेने की आने की कोशिश नहीं करना है, बोल रहा हूँ एक ही प्लैंक में हो जाए तो कर लो भाई। ठीक है तो आने पड़ेगा, 4-3 दिए ना अपने को, एडिशन मार लेता हूँ। ओके गाइस ये वाली इसको पार करके मिलता हूँ मैं आपको। भाई फाइनली आ गए भाई, कैसे तैसे प्लेस करके आया हो। तेरी माँ का भोला चेहरा साढ़े, तेरे को इतना मारूंगा ना, तेरे को भजिया तेरी ऐसी कैसी तूने मेरा बहुत दिमाग, तेरे को मारने के लिए मेरे को इतना मैं पैसे वैसे कुछ इकट्ठा नहीं कर रहा, मैं डायरेक्ट मार आज मैं वैसे वैसे कुछ इकट्ठा नहीं कर रहा, डायरेक्ट निकल रहा भाई। 23 मिनट की वीडियो बन चुकी है एंड मैं इसको एडिट नहीं कर रहा हूँ, सिंपल। और चलो भगाओ भाई, भगाओ भगाओ तुम भाई, भगाओ गाड़ी भी भाड़ने वाली भाई। इजी से इजी का मैप है, मसाला अलग से डाल रखा है उन्होंने, इजी का बस मैप है, मसाला उनका अलग वाला। प्लीज इसके अंदर बीच में कुछ होना भाई प्लीज, ठीक है।
अबे भाई तू बैठ क्यों रहा है, तेरे को नहीं एस्केप करना है। भाई फाइनली भाई मेरे को थोड़ा बहुत राहत हुआ। ओके भाई, सो ये गाइस आज की वीडियो के अंदर इतना है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टेक केयर, तब तक बाय बाय। या